नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने चैनल नॉलेज नगर में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं बड़ौत रेलवे स्टेशन के बारे में, जो कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश के बागपत ज़िले में स्थित है। दोस्तों, यह बागपत ज़िले का सबसे बड़ा स्टेशन भी है और सबसे महत्वपूर्ण स्टेशन भी है। दोस्तों, यह रेलवे स्टेशन नॉर्दर्न रेलवे के दिल्ली डिवीज़न के अंदर आता है, जो कि पुरानी दिल्ली शामली वाया सहारनपुर लाइन पर स्थित है। दोस्तों, यह रेलवे स्टेशन समुद्र तल से 233 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है और यहाँ का स्टेशन कोड BTU है। दोस्तों, प्लेटफॉर्म्स की बात करें तो यहाँ पर प्लेटफॉर्म्स की संख्या 2 है और नंबर ऑफ होल्टिंग ट्रेनों की बात करें, यानी जो ट्रेनें यहाँ से पास होकर गुजरती है और यहाँ पर रुकती है, उनकी संख्या 26 है। वहीं यहाँ से अपनी जर्नी की शुरुआत और अंत करने वाली ट्रेनों की संख्या 0 है। दोस्तों, वैसे तो इस रूट पर ज़्यादा ट्रेनें नहीं हैं, क्योंकि यह सिंगल लाइन है और यहाँ पर डीजल लोकोमोटिव का यूज़ होता है। लेकिन अगर देखा जाए तो यह स्टेशन प्रतिदिन 25 से भी अधिक ट्रेनों को ऑपरेट करता है और यहाँ पर प्रतिदिन यात्रियों की संख्या 30 से 50 हज़ार के बीच में होती है। दोस्तों, यहाँ से सिर्फ 2 या 3 एक्सप्रेस ट्रेनें पास होती है, बाकी यहाँ पे डेमू, मेमू एवं CNG पैसेंजर ट्रेनें चलती है, जिनमें शामिल है उदयपुर सिटी हरिद्वार एक्सप्रेस, फर्रुखनगर सहारनपुर जनता एक्सप्रेस एवं कई पैसेंजर इत्यादि ट्रेनें भी शामिल है। दोस्तों, अब बात करते हैं इस स्टेशन की हिस्ट्री के बारे में। तो यह रेलवे स्टेशन 19वीं शताब्दी के शुरुआत में आम लोगों के लिए खोला गया था और जैसे कि मैंने आपको बताया कि यह अभी भी इलेक्ट्रीफाइड नहीं है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस बड़ौत रेलवे स्टेशन ही। अगर आपको मेरी ये वीडियो इस स्टेशन के लिए तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलता है आपको एक नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छे टॉपिक के साथ। टिल देन, सभी को जय हिंद, जय भारत।